तो मैं हूं कश्यप और आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल साइनोटेक पे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम सिर्फ और सिर्फ एक ही एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं, लेकिन ये एक्सपेरिमेंट को आप देखोगे ना तो आपके तो होश ही उड़ जाएंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जो आज एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं उसका नाम है रोटेटिंग टॉर्नेडो। इसको देखोगे ना तो एक बार तो आप बोलोगे क्योंकि मैं भी करूँगा घर पे। तो दोस्तों, एक बार तो ये एक्सपेरिमेंट आपको घर पे करना ही करना है, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। तो दोस्तों, आज का जो एक्सपेरिमेंट है उसमें हम क्या क्या चीज़ें लेने वाले हैं वो मैं आपको पहले बता दूं। आज की वीडियो में आज की एक्सपेरिमेंट में हम लेने वाले हैं एक ये एल्यूमिनियम पेपर की जो शीट है, एल्यूमिनियम फॉयल की जो शीट है, उसका एक स्क्वायर शेप में हम एक पीस काट लेंगे। फिर हमको चाहिए एक पेंसिल जो ऊपर से शार्प होनी चाहिए। फिर हमें चाहिए 2 कैंडल, राउंडेड कैंडल, ये आपको बाज़ार में भी मिल जाएगी, ये राउंडेड कैंडल है। फिर हमें चाहिए एक लाइटर और हमें एक सपोर्ट के लिए एक थर्मोकोल का एक टुकड़ा, स्क्वायर टुकड़ा चाहिए जिसमें हमको पेंसिल को सपोर्ट देना है। तो दोस्तों, इतनी चीज़ों का हम यूज़ करने वाले हैं। इन चीज़ों का हम क्या करने वाले हैं वो तो आपको आगे चल के ही पता चलेगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को आपको बिल्कुल स्किप नहीं करना है। और अगर आप मेरी चैनल पे नए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियोस लाता रहूँगा और आपको एंटरटेन करता रहूँगा। और अगर आपने अभी तक बेल आइकन प्रेस नहीं किया तो बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि आपको मेरी कोई भी नई वीडियो की नोटिफिकेशंस डायरेक्ट आ जाए और आप उस वीडियो को पहले देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। तो कैसे आप लोग